में जिस किसी को भी खांसी है, बच्चों को, बड़ों को, सबको, उसको रोकने के लिए एक आसान सा जबरदस्त नुस्खा बता रही हूँ। आपको क्या करना है, बस दो चीजें चाहिए उसके लिए। एक है गुड़ और एक है लौंग। लौंग 8 से 10 लेनी है। इसको भून लेनी है, अच्छी तरह भून लेनी है। जब इसमें से धुआं निकलने लगेगा तब इसको गैस को बंद कर दीजिए और इसको निकाल लीजिए। अब भुने हुए लोगों के साथ गुड़ को कुचल दीजिए, इसका चूर्ण बना लीजिए। इसको अच्छी तरह कूट लीजिए। अब कूटने के बाद ये ऐसा लगेगा। इस चूर्ण को सुबह, शाम और दोपहर, दिन में 3 टाइम देना है बच्चों को और रात में भी। और इसको खाने एक इसको दिन में 3 बार दे दीजिए। इसको खाने से अपनी आपकी जो भी जिद्दी खांसी है वो रुक जाएगी।